ऐसे जानवर जिनकी आवाज उसके बॉडी से बिल्कुल भी मैच नहीं करते। सबसे पहले पूमा, जिसे देखते ही बाकी जानवरों के पसीने छूटने लगते हैं, लेकिन इसकी आवाज इससे बिल्कुल भी मैच नहीं करता है। इसके बाद चीता, जो दिखने में तो शेर का जुड़वा भाई लगता है, लेकिन जब ये आवाज निकालता है तो ऐसा लगता है मानो कोई पक्षी चिल्ला रहा हो। और सबसे अमेजिंग जैगुआर, जो मगरमच्छ को भी पानी में ही फाड़ कर रख देता है। लेकिन इसकी आवाज भाई तुम खुद सुनकर बताओ।